आज जब मैं सुबह सुबह सोकर उठी तो कुछ ऐसा मौसम देखने को मिला। पूरी रात तो बारिश हो ही रही थी और अभी के टाइम तक भी ऐसे ही चालू ही थी और सर्दी तो इतनी ज्यादा लग रही थी कि मैं आपको क्या ही बताऊं। इसलिए मैं उठते ही चूल्हे के पास बैठी, फिर गर्मा गर्म चाय। और इस बारिश के चलते जानवरों को तो भूखा नहीं रख सकते, इसलिए मम्मी तो बरसाती ओढ़ कर ही भूसा लेने चल दी। उसके बाद मैंने सुबह के दूध को चूल्हे पे गर्म होने के लिए चढ़ाया। फिर मैं मम्मी को गोबर उचाने के लिए चले गए। अब इस गोबर को भी यहीं पर इकट्ठा नहीं कर सकते क्योंकि यहीं पर ढेर लग जाएगा। और आज मेरी सिस्टर और मेरा व्रत है, इसलिए मैं साबूदाने की खिचड़ी बना रही हूँ। पहले सारी सब्जी इसमें डालने के लिए कट करी और फटाफट से इसको बनाकर तैयार भी कर दिया और फिर प्लेट में रखकर इसको खा भी लिया। और बाहर का चूल्हा तो बारिश में भीग गया, इसलिए मम्मी ने सुबह उठाव चूल्हे को ही जलाया था। लेकिन इसमें दिवाली के टाइम का ही कुछ अधूरा काम बचा हुआ था, तो आज मैंने उसको पूरा भी कर दिया क्योंकि बारिश में कुछ और काम तो कर नहीं सकते। और बारिश की वजह से आज ठंड बहुत ज्यादा लग रही थी, इसलिए मैंने इस कंबल को बकरियों के ओढ़ने के लिए उनके साइज अनुसार कट किया। डुकू को बहुत ज्यादा सर्दी लग रही थी तो पहले उसको ही ओढ़ाया। उसके बाद कुछ कपड़े मेरे पास ऐसे रखे थे जिनमें मुझे सिलाई लगानी थी, तो दिन के टाइम मशीन निकालकर सारे कपड़ों में सिलाई लगा दी। फिर आज जल्दी ही शाम का खाना बनाने की तैयारी में लग गई क्योंकि व्रत भी था और बारिश का मौसम भी था। और आज बेसन की कड़ी ही बनाई थी। फिर मम्मी ने आटा लगाया, मैंने शाम का दीपक जलाया, उसके बाद फिर खाना खाया। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।